हाय एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल तनुषी एंड फैमिली। माय नेम इज शिवानी और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ सर्दी जुकाम यानी कि कोल्ड और कफ के घरेलू नुस्खे। मुझे खुद इस समय कफ हुआ है, मुझे खांसी हो रखी है और गले में काफ़ी दर्द है, बोला भी नहीं जा रहा था कल तक तो। पर यही कुछ घरेलू नुस्खे मैं अपना रही हूँ। एक काढ़ा मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ जो मैंने पिया, जिससे मुझे काफ़ी राहत है, गले को काफ़ी आराम है। साथ ही मैं एक सिरप की रेसिपी भी शेयर करूंगी घर पे आप कैसे बना सकते हैं, और भी कई नुस्खे आपके साथ शेयर करूंगी। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि कौन सा नुस्खा या कौन सा ट्रीटमेंट आपको सबसे अच्छा लगा और आप ट्राई करने वाले हो। इसके साथ ही वीडियो पसंद आ जाए तो एक लाइक करना तो बनता ही है, लाइक कर देना और शेयर भी करना इससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ। आप व्हाट्सएप पे शेयर कर सकते हो, फेसबुक पे शेयर कर सकते हो, फेसबुक मैसेंजर पे शेयर कर सकते हो। तो शेयर भी करो इसे प्लीज़, ताकि और भी लोगों की हेल्प हो जाए, उनको घर बैठे बैठे ट्रीटमेंट्स पता चल जाए। बच्चों और बड़ों सबके काम आएंगे ये ट्रीटमेंट। और चलिए फटाफट से शुरू करते हैं। चैनल को अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। इस वीडियो के नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन आपको दिखेगा, उस पर क्लिक करके आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। रेड बटन जो है वो ग्रे हो जाएगा, इसका मतलब है कि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया। सब्सक्राइब के साथ में एक बेल का आइकन, उसको भी जरूर हिट कर दीजिए ताकि मेरे आने वाले फ्यूचर वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और कोई भी वीडियो आए तो उसको आप सबसे पहले देख पाओ और आपसे वीडियो देखना छूट ना जाए। कोई काम की वीडियो हो आपके और वो छूट ना जाए, तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को दबा दो, लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो और फटाफट से हम शुरू करते हैं अपना ये वीडियो। तो सबसे पहली बात जो एक डिस्क्लेमर मैं यहाँ पे आपको देना चाहूंगी वो ये कि अगर कोई भी सर्दी जुकाम खांसी अगर आपको हो रही है, वो 1 हफ्ते तक ही आप उसे घर में ट्रीट कर सकते हो। अगर 1 हफ्ते से ज्यादा आपकी खांसी वगैरह है आपको, तो प्लीज आप फटाफट से डॉक्टर को दिखा लीजिए, क्योंकि हो सकता है वो किसी और रीजन की वजह से आपको खांसी हो रही हो। एक जो खांसी होती है, जो बुखार होता है, ये हमारी बॉडी हमें कुछ बताना चाहती है इसके जरिए कि कुछ बॉडी में प्रॉब्लम है। नॉर्मल अगर कोल्ड कफ है जो कि वायरल से हो गया है या फिर मौसम चेंज होने की वजह से हो गया है, आपने ठंडा बहुत ज़्यादा कुछ खा पी लिया हो उसकी वजह से हो गया है, वो आप घर में ट्रीट कर सकते हो। पर 1 हफ्ते से, जैसे मैंने कहा, अगर आपको ज़्यादा दिनों के लिए है खांसी तो प्लीज़ आप डॉक्टर को ज़रूर दिखाना। बलगम अगर है तो भी आप डॉक्टर को ज़रूर ज़रूर दिखाना। तो आइए मैं बताती हूँ आपको क्या करना है। देखिए, पहला जो मेरा टिप है आपके लिए वो ये है कि आप सर्दी जुकाम जब आपको हो जाए, गला खराब आपका हो जाए, तो आप पानी पीना मत भूलें, क्योंकि हमारा गले से पानी उतरता ही नहीं है, गले में लगता है बहुत ज़्यादा, पिया नहीं जाता। इस चक्कर में हम जो है वो लिक्विड जो है अपना वो लेना कम कर देते हैं, लेकिन आपको ऐसा नहीं करना है। आपका जो गला है वो और ज़्यादा सूखने लगेगा, आपको और ज़्यादा खांसी उठने लगेगी, साथ ही बॉडी में पानी की कमी तो हो ही जाएगी। तो लिक्विड्स की जो क्वांटिटी है आपकी बॉडी में, उसको कम बिल्कुल मत होने दो। पानी थोड़ा थोड़ा करके लेते हो रहो, बहुत ज़्यादा पानी नहीं पिया जा रहा, थोड़ा थोड़ा करके ले लो। नॉर्मल टेम्परेचर का पानी आप लोग, बहुत ज़्यादा ठंडा अवॉइड करिए। और इसके साथ ही आप गुनगुना करके पानी ले सकते हैं, आप गर्म दूध ले सकते हैं, आप हल्दी वाला दूध ले सकते हैं। हल्दी वाला दूध तो भैया, जो अगर आपको सर्दी हो रखी हो, जुकाम हो रखा हो, खांसी हो रखी हो, बहुत ज़्यादा आपके काम आएगा। आप रात को सोने से पहले हल्दी वाला दूध पी के सो जाइए, आपको बहुत ज़्यादा उससे आराम मिलेगा। आपकी बॉडी को एक एंटीबायोटिक प्रॉपर्टीज प्रदान करता है हल्दी, जो कि काम करेगा आपकी बॉडी में जो बैक्टीरिया है उससे लड़ने का। इसके अलावा आप सूप जो है वो आप पी सकते हैं, क्योंकि इस टाइम पे हो सकता है कि कुछ खाने का मन ना करे, गले में लगता है, खाना मन नहीं करता कुछ खाने का, तो सूप एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है, आपकी बॉडी को गर्म भी रखेगा। आप लहसुन उसमें यूज़ कर सकते हो, अदरक यूज़ कर सकते हो सूप में। इसके साथ ही अगर आप नॉनवेज खाते हो तो चिकन सूप आप पी सकते हो, बहुत ज़्यादा आपको इंस्टेंटली फ़र्क देखने को मिलेगा इससे। तो सूप एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। और इसके अलावा आप काढ़ा पी सकते हो। काढ़ा अगर जिन लोगों को बनाना नहीं आता, तो मैं आपको फटाफट से बता देती हूँ कैसे बनाना है। एक्चुअली मैंने बस अभी अभी थोड़े टाइम पहले, लगभग 15-20 मिनट हुआ है, मैंने काढ़ा बनाया था अपने लिए और पिया था, जिसकी वजह से मैं ये इतना बोल पा रही हूँ, अदरवाइज मुझसे बिल्कुल भी नहीं बोला जा रहा था, गले में बहुत ज़्यादा पेन था। तो ये काफ़ी अच्छा है काढ़ा। मेरे घर में बड़े से लेके बच्चे तक सब लोग इस काढ़े पे बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट रहते हैं। और आप फटाफट से पहले देख लीजिए, फिर हम इसके बारे में बात करते हैं। तो आप पहले देख लीजिए कि ये काढ़ा जो है वो कैसे बनता है। काढ़ा बनाने के लिए मैंने लिया है यहाँ पे 1 कप पानी, आप 1 गिलास ले सकते हैं। और साथ में मैंने लिया है 1 अदरक का टुकड़ा, 3 से 4 तुलसी के पत्ते और 3 लौंग ली हैं यहाँ पे मैंने। साथ ही मैंने लिया है हनी,
आप किसी और कंपनी का भी ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने डाबर हनी लिया है। अब एक पैन में आपको ये 1 कप पानी पूरा चढ़ा देना है, इसे बॉईल करना है आपको, और बॉईल करते इस टाइम ही आपने ये सारे इंग्रेडिएंट्स में मिक्स कर देने हैं। ये देखिए मैंने इसमें तुलसी के पत्ते ऐड कर दिए हैं, ये 3 लौंग जो हैं ये मैं ऐड कर रही हूँ। ये लौंग आपको फूल वाली लेनी है। और इसके बाद हम ये अदरक का जो टुकड़ा मैंने लिया है इसको कूट के इसमें ऐड करेंगे। मुझे ये थोड़ा स्ट्रॉन्ग बनाना था इसलिए मैंने थोड़ा ज़्यादा अदरक लिया है, आप चाहें तो थोड़ा कम भी ले सकते हैं। और इसको हमें अच्छे से बॉईल करना है तब तक जब तक कि ये हाफ़ ना हो जाए। मीन्स अगर आपने 1 गिलास पानी लिया है तो ये बॉईल होने के बाद आधा गिलास रह जाएगा। 1 बड़ा मग लिया है तो ये आधा मग रह जाएगा। आपको शुरुआत में थोड़ी कम क्वांटिटी लेनी हो तो आधा कप पानी आप ले सकते हैं और उसे चौथाई कप होने तक उबाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने शहद लिया है 1 चम्मच के आसपास, 1 से 1.5 चम्मच आप ले सकते हैं नॉर्मली। और ये थोड़ा सा कड़वा आपको लगेगा हो सकता है शुरू शुरू में इसका टेस्ट, तो आप ज़्यादा शहद भी इसमें ऐड कर लीजिए, 2 चम्मच के आसपास भी ऐड कर सकते हैं। और ये छलनी से आप इसे छान लीजिए और ये देखिए काढ़ा हमारा जो है ये बनके तैयार हो गया। इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए और इसे आपने इसी तरह से गरम गरम गुनगुना पीना है। जैसे हम चाय या कॉफ़ी पीते हैं सिप सिप करके, वैसे ही आपको ये सिप करके गरम गरम पीना है। तो ये जो काढ़ा आपने देखा ये बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। बच्चों से लेके बड़ों तक हर किसी को आप ये दे सकते हैं। और छोटे बच्चों को अगर आपने देना है तो इसमें शहद की जो क्वांटिटी है वो थोड़ी आप बढ़ा दें। 1 से 2 चम्मच भी अगर आपने बच्चों को दे दिया तो वो ही काफ़ी है। और बड़ों को आधा कप आप दे सकते हैं या फिर चौथाई कप भी आप ले लीजिए अगर आपसे ज़्यादा नहीं पिया जा रहा है तो। और दिन में 3 से 4 बार आप इसे ले सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा आपको इससे फ़ायदा मिलेगा। और जैसे कि मैंने आपसे बात करी वाटर की और लिक्विड्स की, कि लिक्विड्स के इंटेक आपको जो है वो बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखना है कि काफ़ी लिक्विड्स आप दें इस टाइम पे। और छोटे बच्चे हैं अगर तो उनको दूध की क्वांटिटी जो है वो आप फ्रीक्वेंटली देते रहें, दूध आप उनको फ्रीक्वेंटली देते रहें जिससे कि उनकी बॉडी में पानी की कमी ना हो। तो ये तो हो गई पानी की बात, लिक्विड्स की बात। अब नेक्स्ट चलते हैं, वो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ जो काम आती है सर्दी ज़ुकाम के नुस्खों में, जो है स्टीम। तो देखिए स्टीम देने के लिए आप स्टीमर का भी यूज़ कर सकते हैं। जो मार्केट में स्टीमर आते हैं वो काफ़ी अच्छे होते हैं बच्चों के पर्पज से, क्योंकि अगर आप कुछ और पतीले वगैरह में पानी गर्म करके उनको करते हैं तो उनको जलने का काफ़ी डर रहता है। तो स्टीमर बेस्ट होता है। बच्चा जिस कमरे में सोया हुआ है, लेटा हुआ है, खेल रहा है, दरवाज़ा बंद करके आप स्टीमर ऑन कर दीजिए, अच्छी खासी स्टीम बच्चे को मिल जाएगी। इसके अलावा स्टीमर आपके पास नहीं है तो आप एक बड़े से पतीले में पानी गर्म कीजिए और उसमें उसका कवर लगा के या फिर उसके ऊपर कोई कपड़ा ढक के तब आप उससे स्टीम ले सकते हैं, उसमें अंदर अपना मुंह डाल के। और बच्चों के केस में आप रिस्क मत लीजिए, बहुत ज़्यादा क्लोज मत लाइए, बच्चों को दूर से ही उनको स्टीम उससे दिलवा सकते हैं आप। इसके अलावा जो सबसे बेस्ट ऑप्शन है वो ये कि अगर आपके घर में वाटर हीटर है या फिर गीज़र है तो आप उसका पानी का गरम पानी का नल खोल दीजिए बाल्टी में और बाथरूम को बंद करके उसमें अच्छे से स्टीम जो है वो बनने दीजिए। और तब आप उसमें बच्चे को ले जाइए, आप खुद भी जाइए, स्टीम बाथ आप ले सकते हैं, साथ ही हॉट वाटर से भी आप बाथ ले सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा आपको रिलैक्सिंग लगेगा वो स्टीम से। आपकी जो नोज़ जो ब्लॉक हो रखी है वो भी खुल जाएगी, जो गला आपका ब्लॉक हो रखा है वो भी खुल जाएगा। बहुत ज़्यादा आपको रिलैक्सेशन महसूस होगा। जो एक सर में काफ़ी दर्द सा महसूस होने लगता है, आपको सर भारी भारी लगता है, उसमें भी स्टीम का काफ़ी अच्छा रोल होगा कि आपको थोड़ी उससे रिलैक्सेशन प्रदान करेगा। तो ये तो हो गया स्टीम। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं कि अगर आपको बहुत ज़्यादा खांसी है या बच्चों को भी अगर बहुत ज़्यादा खांसी है तो ये जो गले में यहाँ पे बहुत ज़्यादा दर्द होने लग जाता है, जो टॉन्सिल होते हैं यहाँ पे, तो आप क्या कीजिए, देसी घी आप ले लीजिए, उसको अपने यहाँ फिंगर्स में लगाइए और इससे यहाँ पे इस तरह से हल्के हाथों से आप मसाज कर सकते हैं। बच्चों के तो आपको टॉन्सिल नहीं दिखेंगे, उनको पूरी गर्दन पे आप इस तरह से अच्छे से हल्के हाथों से मसाज कर दीजिए। और यही नस जो है वो आगे आपके हैंड में भी आ रही होती है, तो हैंड का जो ये वाला पार्ट होता है यहाँ पे भी आप इस तरह से मसाज दे सकते हैं हल्के हाथों से दोनों हाथों में। और ये जो बैक ऑफ एल्बो है यहाँ पे भी आप इस तरह से हल्के हाथों से यहाँ मसाज दे सकते हैं। बच्चे को काफ़ी आपको रिलैक्सेशन मिलेगा और बड़ों को भी आप इस तरह से दे सकते हैं देसी घी। ये नुस्खा जो है वो श्योर शॉर्ट आता है, आप इसे ज़रूर ट्राई करके देखना, काफ़ी आपको रिलैक्सेशन मिलेगा इससे। नेक्स्ट मैं आपको बता रही हूँ एक बच्चों के लिए एक मसाज ऑयल आप बना सकते हैं सर्दी जुकाम में स्पेशल। और
सर्दियों के मौसम में, विंटर्स में भी आप इससे रेगुलर मसाज कर सकते हैं। आपके बच्चे को सर्दी जुकाम होने के चांसेस जो है वो काफ़ी कम हो जाएंगे। तो इस ऑयल को बनाने के लिए आप ले लीजिए मस्टर्ड ऑयल, सरसों का तेल, और उसको आपको बॉईल करना है। बॉईल करते हुए उसमें डाल दीजिए कुछ लहसुन की कलियां, लाइक 7 से 8 लहसुन आप डाल सकते हैं, लहसुन की कलियां, और थोड़ी सी डाल लीजिए उसमें 1 चम्मच अजवाइन, और उसे आप अच्छे से गर्म कीजिए। अच्छे से उसे गर्म करने के बाद, बॉईल करने के बाद उसको आप ठंडा कर लीजिए और छलनी से छान के उसे बंद करके एक एयर टाइट कंटेनर बॉक्स में रख लीजिए। और इसको रखने के बाद आप जब भी इसे मसाज करें, थोड़ी सी इसकी क्वांटिटी लीजिए, किसी बर्तन में ले लीजिए आप, या फिर जो आपका तड़का वाला पैन होता है उसमें आप थोड़ा सा ले लीजिए, उसको गर्म कीजिए, गुनगुना करिए और उससे अपने बच्चे की मसाज कीजिए। चेस्ट पे, बैक पे, जॉइंट्स पे, पैरों के तलवों पे, पैरों पे, इससे काफी बच्चे को फायदा आपका मिलेगा, काफी गर्माहट आप उसको फील होगी। और सर्दी जुकाम के मौसम में, विंटर्स में बहुत ही ज्यादा रिलैक्सेशन का काम करेगा, या बहुत ही ज्यादा फायदा करेगा। नेक्स्ट जो मैं आपको बता रही हूँ वो नेक्स्ट जो नुस्खा है वो है होममेड सिरप बनाने का। अब काढ़ा तो मैंने आपको बता दिया, पर हर किसी से काढ़ा इतना पीना नहीं जाता, और सिरप जो है वो सिर्फ 1 स्पून या आधा चम्मच है। वो फटाफट से कड़वा लगे तो बस फटाफट से 1 चम्मच या आधा चम्मच ही लेना होता है। बच्चों को आप आधा चम्मच दीजिए, बड़ों को आप पूरा 1 चम्मच भी दे सकते हैं, और हर 2 से 3 घंटे बाद आप रिपीट करके दे सकते हैं। कैसे बनाना है काढ़ा मैं आपको बता देती हूँ। आपको तुलसी को पीस के, कूट के उसका रस निकाल लीजिए, आपने इसको निचोड़ के। इसके अलावा आप अदरक ले लीजिए, अदरक को भी आप कूट के उसको निचोड़ के उसका रस निकाल लीजिए। तो तुलसी का रस आपको लेना है, अदरक का रस आपको लेना है, और शहद लेना है। तीनों को आप मिला के करीब 1 चम्मच के आसपास इसमें ये सिरप बना लीजिए। बड़ों को दे दीजिए 1 चम्मच और बच्चों को दे दीजिए आधा चम्मच, और बस इसका जो असर आपको देखने को मिलेगा वो भी कमाल का है। कमाल की ये रेसिपी है, और घर बैठे आपको होममेड सिरप में मिल जाएगा, काफी आपके बच्चे को फायदा करेगा। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं कि इस मौसम में या फिर जब ये सर्दी जुकाम होता है, कितनी बार होता है कि भूख मर सी जाती है, खाना खाने का मन नहीं करता, गले इसमें जो दर्द हो रखा होता है वहां में पानी भी लगता है, तो खाना कैसे खाए, और बहुत ही ज़्यादा दिक्कत होती है। तो ऐसे टाइम में जो आप कर सकते हो कि आप सूप ले सकते हो, जैसे मैंने आपको पहले बताया। इसके अलावा आप खिचड़ी गरम गरम खाइए, गुनगुनी गुनगुनी, इससे आपका पेट तो भरेगा ही, साथ ही आपके गले की एक हल्की सी सिकाई भी हो जाएगी। दलिया आप ले सकते हो, खिचड़ी ले सकते हो, पतले दाल चावल आप गरम गरम खा सकते हो। तो ऐसी आप सेमी लिक्विड चीज़ें आप ले सकते हो, जिससे आपके गले को हल्का आराम मिले। हल्का गरम खाना ही खाइए, ठंडा खाना जो है वो अवॉइड करिए। तो इससे आपको जल्दी जो है रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं। इसके अलावा अगर मैं बात करूं, एक ऐसा फूड जिसे आपको लेने से आपकी बॉडी को काफ़ी गर्माहट भी मिलेगी, सर्दी जुकाम में भी आपका फायदा करेगा, और आपका जो पूरा सिस्टम है उसे क्लीन करने का काम करेगा, तो वो है जैगरी यानी गुड़। गुड़ आप ले सकते हैं, खा सकते हैं। खाना खाने के बाद आप थोड़ा सा खा लीजिए, बच्चे को भी आप दे दीजिए। गुड़ में एक बहुत ही अच्छी प्रॉपर्टीज होती हैं, आयरन होता है, जो कि आपकी सर्दी जुकाम में आपको काफ़ी हेल्प करेगा, और आपकी बॉडी को गर्माहट देगा। एक आपकी जो एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी होती है हमारे बॉडी की, उसको बढ़ाएगा, और काफ़ी आपको इससे फ़ायदा देखने को मिल सकता है। तो ये थे कुछ घरेलू नुस्खे जो मैंने आपके साथ शेयर किए। जो मैं इसमें से सबसे ज़्यादा यूज़ करती हूँ वो है काढ़ा, और गुड़ मैं यूज करती हूँ। जो मैंने तेल आपको बताया है, सरसों के तेल बना के, वो मैंने काफी यूज किया है। अभी भी मेरे पास एक कंटेनर में भर के मैंने रखा हुआ है। जब भी तनुषी को मुझे लगता है हल्की सी सर्दी जुकाम के लक्षण देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि खांसी उसको शुरू हो गई, या फिर गला खराब होना शुरू हो गया, तो उसी स्टेज पे मैं शुरुआत कर देती हूँ घरेलू नुस्खों की। और आप वेट मत कीजिए, जब भी आपको ऐसा लगे कि हल्के से आपने सर्दी पकड़ ली है, तभी से ही आप ये घरेलू नुस्खे आजमाना शुरू कर दीजिए, ताकि जब तक ये बढ़े उससे पहले ही ठीक हो जाए। इनको बढ़ने मत दीजिए, वरना आपको डॉक्टर के चक्कर लगाने पड़ सकते हैं। तो आप इन नुस्खों को आजमा के देखिए, आई होप आपको पसंद आएंगे, आपके लिए काम करेंगे। तो आपको वीडियो अगर पसंद आ गई हो और अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए, कमेंट मुझे ज़रूर करके बताना, शेयर ज़रूर करना इसे सबके साथ, ताकि सबको ये जो इन्फॉर्मेशन है पास आउट हो जाए। सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को, अगर अब तक आपने नहीं किया है तो सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन को भी ज़रूर दबाना।
और मैं चलती हूँ, मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। मेरे पुराने वीडियोस आप देख सकते हैं, हेल्थ और फिटनेस से रिलेटेड, स्किन केयर से रिलेटेड, मेकअप से रिलेटेड, मोटिवेशनल वीडियोस आपको देखने को मिलेंगी, बच्चों से रिलेटेड आपको वीडियोस देखने को मिलेंगे। तो जल्दी जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, पुराने वीडियोस भी ज़रूर देखना। मैं चलती हूँ, बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए, अपनी फैमिली का ध्यान रखिए और मेरे वीडियोस देखते रहिए। बाय बाय।